This is basically solar water heater system which is having the aluminium trough और यहाँ पर कॉपर पाइप वगैरह के साथ में पम्प असेंबली और ESP8266 से C प्रोग्रामिंग की मदद से बनाया गया सिस्टम है। तो बेसिकली ट्रफ मूव करेगा सन की पोजीशन के साथ में। यार वी हैव यूज़ द लेस टाइमर और लेकिन नॉर्मली ये डे एंड नाइट के टाइम के अकॉर्डिंग भी मूव कर सकता है। तो पानी यहाँ पर फ्लो होना शुरू हो गया है। हॉट वाटर एकदम जितनी भी हीट है एक्सट्रैक्ट करके वाटर ले आएगा, देन ट्रफ जो है वो अपने अकॉर्डिंगली अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेगा। दिस इज़ बेसिकली सोलर वाटर हीटर यूजिंग ESP8266 विद एल्यूमिनियम एंड कॉपर ट्रफ।